ये बैलेंसिंग रिंग है। अभी नए मॉडल जितने भी हैं 2023 के, जिनमें ब्लोअर साउंड का इशू आ रहा है, तो आपको ये ऑर्डर करके रखना है। और जितने भी आप इंजीनियर हो, कस्टमर से यदि बात कर लेते हो कि ब्लोअर साउंड आ रहा है, तो अभी इसके बाद मैं एक पार्ट कोड और डाल रहा हूँ,